हर इंसान जो खर्राटे लेता है उसको स्लीप एपनिया नहीं है। अगर आपकी नाक की हड्डी भी टेढ़ी है, हल्की-सी भी, तो उसकी वजह से भी आपको खर्राटे आ सकते हैं। आपको गला खराब हो जाता है, टॉन्सिल्स की प्रॉब्लम है, उससे भी खर्राटे आ सकते हैं। पर अगर वो जो खर्राटे हैं सिर्फ़ इसी वजह से हैं और वो रास्ता इतना बंद नहीं कर रहे कि आपका बॉडी में एयर सप्लाई कम हो जाए कि ऑक्सीजन गिरने लगे, तब तक वो स्लीप एपनिया प्रोड्यूस नहीं करता। खर्राटे एक साइन हो सकते हैं, पर हर खर्राटे लेने वाले को स्लीप एपनिया नहीं होता। पूरा वीडियो देखने के लिए फिट रहे इंडिया के चैनल पर जाएं।